कुछ स्पाइडर्स पैदा होते ही अपनी ही माँ को जिंदा खा जाते हैं। ये सुनने में क्रूर लगता है, लेकिन ये नेचर का हिस्सा है। जैसे ही बेबीज पैदा होते हैं, वो अपनी माँ के ऊपर चढ़ जाते हैं और फिर वो उसे खाना शुरू कर देते हैं। इसे मेट्रीफेजी कहा जाता है, जहां माँ खुद को सैक्रिफाइस कर देती है ताकि उसके बच्चे सरवाइव कर सके। मतलब वो मरती नहीं है एक्सीडेंट से, वो खुद अपने बच्चों के लिए मरती है। ये नेचर का सबसे डरावना लेकिन सबसे पावरफुल सैक्रिफाइस है। तो बताओ, ये प्यार है या खौफ? फॉलो करो ऐसे डार्क साइंस फैक्ट्स के लिए।